Yes, it came. Yes, yes, yes. Good afternoon once again, children. For the last session, we could not connect with you because the voice was not audible. And now we have fixed the problem and we have come back again. So, this is a lesson for class 9. It is the 5th chapter. And from the biology section. As we were earlier discussing, that from class 9, you will study physics, chemistry and biology. You have also studied all these things in your 8th class. But now you are going to study these things in details, okay? But there are separate sections of biology, chemistry and physics. But in your NCERT textbook, they will be taught in within a single textbook, okay? Because every subject is related to the other subject. So we need not worry about what is the difference between all, why we have divided this into different subjects. This is just for our convenience. But in our life, we are going to use biology, chemistry and physics all together. Okay. So, in this chapter, basically, what we are going to do, we are going to first learn about what we have already learned in our class 8. We will just have a quick recap of that. And then, we will come to the learning objectives of this chapter. In this lecture, I am only talking about the learning objectives of this lecture only. So, what we are going to learn is, what is a cell? A simple little things you have learned about the cell in your class 8 already. And what new we are going to learn is, the discovery of cell. How the cell was discovered. And this is a very interesting topic. Then we will study about the types of cells. So, there are different types of cells. We are going to study about them, how they are differentiated or how they are categorized on the basis of the numbers present in one organism or on their different shapes and structures and sizes. Okay, so let's come to what you have already learned in your class 8. You learned about cell. You know that cell is the basic structure of the body. Okay, you know it because you have already read it in your class 8. But how did actually we came to know about what is a cell? So that comes with the discovery of cell. So in this lecture, I am going to tell you the story of discovery of cell. The story of discovery of cell is very interesting, as well as it is very important also, because science is a systematic study of events and knowledge. Knowledge is constructed. How knowledge is constructed? It is constructed from the old knowledge already existing, and we do more research and more research and more inventions, and then the next new things comes. Okay, so in this story we are going to learn about how the cell was discovered. Okay, though we know, and I was talking in the last lecture also, that our Earth is the only planet which is having life on it. Okay, so actually studies say that the Earth, the life of the Earth is around 4.5 billion years. And the life appeared on Earth some 3.5 billion years ago. So it's a long time back.
the life on earth appeared. Okay, so we are not going into the details of that old story. हम कुछ नया सुनते हैं, कुछ नई स्टोरी सुनते हैं. करीब 400 से 450 साल पुराना. Okay, so around in 1600 की हम 1600 AD की कहानी बताते हैं. Okay, ये करीब उस समय का टाइम है जब हम इंडिया में ताजमहल बनाने की कोशिश कर रहे थे. ठीक है, शाहजहां ताजमहल बनवा रहे थे. वही इंग्लैंड में कुछ और चल रहा था. क्या चल रहा था? दे वर वर्किंग ऑन ऑप्टिक्स. ऑप्टिक्स की काफ़ी नॉलेज वहां हो चुकी थी. ऑप्टिक्स फिजिक्स का एक स्ट्रीम है जहां पर लेंसेज एंड मिरर्स की बात की जाती है. ओके, लेंसेज एंड मिरर्स की स्टडी की जाती है, उनको यूज किया जाता है, उनसे नई नई चीजें बनाई जाती हैं. तो उस समय यूरोप में लेंसेज और मिरर्स पर काफी काम हो चुका था. ठीक है, क्योंकि लेंसेज पर काम हो चुका था तो बहुत सारे टेलीस्कोप्स भी बन चुके थे, और टेलीस्कोप्स बन चुके थे तो एस्ट्रोनॉमिकल स्टडीज में काफ़ी एडवांसमेंट आ गई थी. जब एस्ट्रोनॉमिकल स्टडीज में एडवांसमेंट आ गई थी तो दूसरे प्लैनेट्स के बारे में, सैटेलाइट्स के बारे में नॉलेज जो है वो बढ़ती चली जा रही थी. ठीक है, लेकिन इतनी दूर की बातें तो हम जान पा रहे थे, लेकिन हमारे अंदर या किसी लाइफ फॉर्म्स में, एनिमल्स में, प्लांट्स में या ह्यूमन बींग्स के अंदर क्या चल रहा है, इसकी नॉलेज बहुत लिमिटेड थी. बिल्कुल ठीक ऐसे ही जैसे पिछले साल एंड में हम कोशिश कर रहे थे कि हम मून पर लैंड करने वाले हैं, लेकिन अपने ही पड़ोसी चाचा चाइना ने कोरोना को जन्म दे दिया है, यह हमें बिल्कुल नहीं पता था. तो अपने पड़ोसी की खबर हमें नहीं थी, लेकिन हम चांद की खबर लेने जरूर जा रहे थे. तो सिमिलरली उस समय भी ऐसा ही हो रहा था, जहाँ एस्ट्रोनॉमिकल स्टडीज बहुत ज़्यादा बढ़ रही थी, लाइफ साइंस के मामले में हम बहुत पीछे थे. ठीक है, तो ऐसे समय में हमारी स्टोरी के हीरो का जन्म हुआ. सो हु इज द हीरो ऑफ दिस स्टोरी? यस, द हीरो ऑफ आवर स्टोरी इज रॉबर्ट हुक. अ वेरी हैंडसम, स्मार्ट, इंटेलिजेंट गाय who is known to be the discoverer of cell. So he was the hero who discovered the cell for the first time. अब इसकी स्टोरी थोड़ी सी ट्रेजिक थी. रॉबर्ट जब सिर्फ 13 ईयर्स के थे, इनके फादर की डेथ हो गई. फादर की डेथ होने के बाद इनको एक ऑप्टिक्स शॉप पर एक अप्रेंटिस यानी कि ट्रेनर की एक छोटी सी नौकरी मिल गई. अब सोचो जरा, 13 साल का एक बच्चा जो कि काफ़ी स्मार्ट एंड इंटेलिजेंट है और क्यूरियस भी है, अगर उसकी नौकरी एक ऑप्टिक्स की दुकान पर लग जाए तो वो क्या करेगा? ऑब्वियसली या तो सारे के सारे लेंसेज टूट जाएंगे या कुछ नई जुगाड़ टेक्नोलॉजी से नई चीज़ सामने आएगी. बिल्कुल ऐसा ही हुआ. जब रॉबर्ट हुक को इतने सारे लेंसेज के साथ काम करने का मौका मिला तो उसके खुराफाती दिमाग में एक नए इन्वेंशन को जन्म दिया, एंड दैट वाज द माइक्रोस्कोप. इट वाज द फर्स्ट माइक्रोस्कोप, और इसको हम प्रिमिटिव माइक्रोस्कोप भी कह सकते हैं. प्रिमिटिव मतलब बिल्कुल फंडामेंटल, बेसिक, सिंपल माइक्रोस्कोप की इन्वेंशन रॉबर्ट हुक ने कर दी थी. आई हैव पिक्चर ऑफ रॉबर्ट हुक फॉर यू. Now before that I would like to show you this. To be old and wise, you must be first young and stupid. So जिस लड़के को हम young and stupid समझ रहे थे, वो actually में mankind की दिशा को बदलने वाला था. So you can see this is the hero of our story. Can you see? Yes. Look at his hairstyle. Isn't it nice? अगर लॉकडाउन कुछ और समय चला तो हम सबके हेयर स्टाइल ऐसे ही हो जाएंगे.
ओके सो रॉबर्ट हुक को आपने देख लिया. दैट वॉज द ईयर 1665 में रॉबर्ट हुक ने फर्स्ट स्कोप बनाया. और माइक्रोस्कोप बनाने के बाद उसने दुनिया भर की चीजों को, छोटी छोटी चीजों को, स्मॉल थिंग्स को ऑब्जर्व करना शुरू कर दिया. एक्चुअली में रॉबर्ट हुक बड़े होकर एक नेचुरल फिलोसोफर बना. रॉबर्ट हुक ने सिर्फ माइक्रोस्कोप डेवलप नहीं किया. आप अगर 11th क्लास में फिजिक्स पढ़ेंगे तो एक है हुक्स लॉ ऑफ इलास्टिसिटी, दैट वाज आल्सो फ्रॉम द सेम रॉबर्ट हुक. रॉबर्ट हुक ने वेदर कंडीशंस को प्रेडिक्ट करने के लिए रेन गॉज, विंड गॉज, थर्मामीटर्स, बैरोमीटर्स, ना जाने किन किन चीज़ों का इन्वेंशन कर दिया था, लेकिन इन चीज़ों का उन्होंने पेटेंट भी नहीं लिया. बात कर रहे हैं पहले माइक्रोस्कोप की. जब पहला माइक्रोस्कोप उन्होंने बनाया और छोटी छोटी चीज़ें देखनी शुरू की तो उन्होंने कॉर्क लिया. कॉर्क पेड़ की छाल की है, जो सबसे ब्राउन कवर है बाहर का, दैट इज वेरी हार्ड, और उसके अंदर एक सॉफ्ट लाइट कलर डेड सेल्स की लेयर होती है, दैट इज कॉल्ड बी कॉर्क. सो ही यूज्ड अ कॉर्क स्लाइस, उसको बहुत पतला सा काटा. पतला काटने के बाद उसने अपने माइक्रोस्कोप के नीचे इसको ऑब्जर्व करना शुरू किया. और जैसे ही उसने माइक्रोस्कोप के नीचे स्लाइस को देखा, ही वॉज शॉक्ड एंड ही सेड आइला. नहीं नहीं, उसने आइला नहीं कहा, ही सेड सेल्यूला. नाउ सेल्यूला इज अ लैटिन वर्ड. ओके, लैटिन इज अ लैंग्वेज, इट्स अ वेरी एशियन लैंग्वेज. यू कैन फाइंड आउट कौन सी कंट्री में इसका जन्म हुआ और कैसे कहाँ कहाँ ये बोली जाती है. जैसे हमारे देश में संस्कृत एक बहुत पुरानी भाषा है, ऐसे ही यूरोप में लैटिन एक बहुत पुरानी भाषा है. सो सेल्यूला का नाम इसने इसको दिया. सेल्यूला का अर्थ होता है, सेल्यूला मीन्स स्मॉल रूम्स और कंपार्टमेंट्स. उस जमाने के जो मंक होते थे, जो संत होते थे, साधु होते थे, वो छोटे छोटे कमरों में रहते थे और उन कमरों को सेल्यूला कहा जाता था. इसी सेल्यूला वर्ड से आज की मॉडर्न टर्म आई है, दैट इज कॉल्ड सेल. एंड दिस वाज आल्सो कॉइन्ड बाय आवर हीरो ऑफ द स्टोरी, दैट इज रॉबर्ट हुक. सो रॉबर्ट हुक की ये डिस्कवरी लाइफ साइंस के लिए एक लैंडमार्क साबित हुई, क्योंकि इसके बाद से ही हमें ये पता चलना शुरू हुआ कि ऑल लिविंग ऑर्गेनिजम्स, चाहे वो प्लांट्स हो या एनिमल्स हो, सेल से मिलकर बने थे. लेकिन अभी ये बात पता नहीं थी कि सभी चीज़ें सेल से मिलकर बनी हैं. अभी सिर्फ ये पता लगा था कि जो कॉर्क सेल्स हैं, कॉर्क है, वो डेड सेल्स या छोटे छोटे कंपार्टमेंट से मिलकर बन रहे हैं. इसके बाद रिसर्च आगे बढ़ी. जैसे ही रिसर्च आगे बढ़ी तो एक और अ वेरी ग्रेट साइंटिस्ट केम. सो आई एम राइटिंग हियर द ईयर आल्सो 1665 में रॉबर्ट हुक. ओके, यू डोंट नीड टू रिमेम्बर और लर्न और रोट मेमोराइज द ईयर, बस यू शुड नो इट फॉर योर नॉलेज. बट यस, यू हैव टू लर्न द नेम ऑफ दी साइंटिस्ट, बिकॉज मोस्ट ऑफ द टाइम एग्जाम में पूछा जाता है कि हु कॉइंड द टर्म सेल और हु डिस्कवर्ड द सेल फॉर द फर्स्ट टाइम. सो द आंसर विल बी रॉबर्ट हुक. ओके, नाउ नेक्स्ट कम्स द सेकेंड साइंटिस्ट, दैट इज एंटोने एंटोने वैन लू लीवेनहॉक, LEEUWEN लीवेन हॉक, HOEK. ओके, और सिंपली यू कैन राइट लीवेनहॉक, लीवेनहॉक.
ओके सो ही वॉज फ्रॉम बोहिमिया. आजकल आप लोग बोहिमियन स्टाइल बहुत अडॉप्ट करते हैं ना, बड़ा स्टाइलिश होता है, फैशनेबल होता है. सो ही केम फ्रॉम बोहिमिया एंड दिस वॉज द ईयर 1674 वेन ही ऑल्सो सॉ ही इज नोन एज द मास्टर माइक्रोस्कोप मेकर. ओके ये इनसे भी एक कदम आगे निकले और इन्होंने एक बहुत बढ़िया किस्म का माइक्रोस्कोप बनाया और बनाने के बाद उन्होंने क्या देखना शुरू किया, पॉन्ड वाटर को देखना शुरू किया. ही सॉ ही टुक ड्रॉप्स ऑफ पॉन्ड वाटर एंड इन दिस पॉन्ड वाटर ही फाउंड प्रोटोजोआ एंड बैक्टीरिया. ओके सो बिकॉज हिज माइक्रोस्कोप वॉज बेटर देन द अर्लियर माइक्रोस्कोप ऑफ रॉबर्ट हुक सो ही कुड सी द बैक्टीरिया एंड प्रोटोजोआ इन द पॉन्ड वाटर. और इनको इन्होंने सेल का नाम नहीं दिया, इनको नाम दिया एनिमल क्यूज. ही कॉइन द टर्म एनिमल, ही गिव द टर्म एनिमल क्यूज टू दीज बैक्टीरिया एंड प्रोटोजोआ फाउंड इन पॉन्ड वाटर. ओके सो नेक्स्ट द थर्ड साइंटिस्ट वी शुड नो अबाउट इज रॉबर्ट ब्राउन. ओके बट इट वॉज क्वाइट लेट, इट वॉज 1831 1674 के बाद 1831 में जाके कुछ नई डिस्कवरी हुई, क्योंकि इस समय जो माइक्रोस्कोप की डेवलपमेंट थी वो बहुत स्लो थी. सो वी टुक अराउंड मोर देन 100 ईयर्स टू कम अप विद द एडवांस टाइप ऑफ माइक्रोस्कोप सो दैट वी कैन सी द न्यूक्लियस. सो इन 1831 रॉबर्ट ब्राउन डिस्कवर्ड द न्यूक्लियस. ओके और रॉबर्ट ब्राउन ये आपको केमिस्ट्री में भी तंग करने वाले हैं. एक मूवमेंट आएगा ब्राउनियन मूवमेंट. सो ही इज द सेम रॉबर्ट ब्राउन हु डिस्कवर्ड द ब्राउनियन मूवमेंट, द मूवमेंट ऑफ मॉलिक्यूल्स इन वाटर. ओके सो यू कैन सी हाउ द बायोलॉजिकल साइंटिस्ट वी आर स्टडिंग इन बायोलॉजी are also contributing to the studies of chemistry. Okay, now came the year of 1839. 1839 was quite an important year for the discovery of cells. Or the researchers in cell got a boom in 1839. Let me write it here. In 1839, a scientist from the country Czech Republic, आज जिस देश को Czech Republic के नाम से जाना जाता है, a scientist from that country came and he gave us the term प्रोटोप्लास्ट. उन्होंने सेल को स्टडी किया, ऑलरेडी न्यूक्लियस की खोज हो चुकी थी और उन्होंने जो नया सब्सटेंस ढूंढा दैट इज नोन एज प्रोटोप्लाज्म. प्रोटोप्लाज्म क्या होता है वो हम डिटेल में आगे पढ़ेंगे. ओके नाउ नेक्स्ट वॉज 1839 वॉज अगेन आई सेड ऑलरेडी टोल्ड यू दैट इट वॉज अ वेरी इंटरेस्टिंग ईयर बिकॉज इस समय दो साइंटिस्ट थे जो जर्मन में सेल पर काम कर रहे थे, लेकिन दोनों अलग अलग काम कर रहे थे.
One was the Sheldon and the next was the Swan. Sheldon and Swan अलग अलग टाइम पर अलग अलग जगह पर काम कर रहे थे, लेकिन बाय चांस उनको एक जगह पर मिलने का मौका मिला और वह जब चाय पी रहे थे तो उन्होंने अपनी स्टडीज के बारे में चर्चा करनी शुरू की। तो उससे पता चला कि शेल्डन प्लांट सेल्स पर रिसर्च कर रहे हैं और श्वान एनिमल सेल्स पर रिसर्च कर रहे हैं और दोनों की रिसर्च में काफ़ी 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 सिमिलैरिटीज है। तो दोनों ने अपनी अपनी थ्योरीज को अलग अलग पब्लिश किया, लेकिन 1839 में दोनों की थ्योरीज को, दोनों की स्टडीज को मिला के एक नई स्टडी, एक नई थ्योरी बनी, दैट इज नोन एज द सेल थ्योरी। इट वॉज नॉट द कंप्लीट सेल थ्योरी बट इट वॉज गिवन बाय टू साइंटिस्ट, दैट वॉज श्वान and Sheldon. Okay, so he gave the theory in 1838 and he in 1839, but दोनों का काम जब पब्लिश हुआ that was the year 1839। इन्होंने ये बताया कि प्लांट्स और एनिमल्स में दोनों ही स्ट्रक्चर और फंक्शन किससे मिलकर बने हैं, कौन है इनका स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट, दैट आर द सेल्स। ओके, उसके बाद 1855 में एक साइंटिस्ट आए, रोडोल्फ वर्को, CHOW, रोडोल्फ वर्को, नॉट वर्चो। जैसे कि आप कहेंगे कि केमिस्ट्री, तो केमिस्ट्री में CH साउंड्स फॉर च, केमिस्ट्री, क, नॉट च, यू डोंट कॉल इट केमिस्ट्री, यू कॉल इट केमिस्ट्री। सो हियर इज रोडोल्फ वर्चो, वर्को नॉट वर्चो। Rudolf Virchow. Okay, now the spellings and the names, pronouncing the names of the scientists are very important, because koi agar aapka naam galat bolega to kaisa lagega? Agar kisi ka naam hai Manish Chopra aur se kaha jaye Manish Chopra, how would you feel? Haan, main Trump saab ki baat chhod deti hu, agar unhone Swami Vivekanand ka naam galat liya hai to hame zyada pareshan ki zarurat nahi, wo hamare friend bhi hai aur hamare guest bhi। So next comes the Rudolf Virchow ने क्या कहा, he gave the complete cell theory। और इन्होंने एक बड़ा अच्छा sentence बोला, and I love this sentence and you should also love this, omnes cellula, o cellula, doesn't sounds like some mantra, omnis cellula o cellula, omnis cellula o cellula, jiska meaning tha ki naye cell, new cells always comes from old cells, new cells comes from old cells or pre existing cells। ऐसे कोई जादू से कोई सेल नहीं बन जाता है, ऑलरेडी जो सेल्स होते हैं उन्हीं से नए सेल बनते हैं। सो रुडोल्फ वर्चो सेल दैट ओमनिस सेलुला ओ सेलुला। सो इसके बाद डिस्कवरी हुई इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की 1931 से लेकर 1940 तक हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की डिस्कवरीज के बारे में सुनते रहे, और जैसे जैसे इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की डिस्कवरी
में एडवांसमेंट होती रही, वैसे वैसे साइंस की नॉलेज में, सेल की नॉलेज में भी विस्तार होता चला गया। 1963 का ये था। 1963 में वॉटसन एंड क्रिक दे गिव द स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए। देन इन 1998 स्टेम सेल की थ्योरी आई, एंड इन 2020 इन सब थ्योरीज को मिलाकर, सारी नॉलेज को इकट्ठा करके एक इंस्टीट्यूट है वायरोलॉजी, उसने एक नए कहा जा रहा है, सो वी आर नॉट श्योर अबाउट दिस, कि एक नए वायरस को जन्म दिया, दैट इज नोन एज कोरोना वायरस। सो अगर रॉबर्ट हुक ने सेल की डिस्कवरी नहीं की होती तो शायद आज जो हमारी नॉलेज है कोरोना वायरस के बारे में या किसी भी सेल के बारे में वो इतनी ज़्यादा एडवांस नहीं हो पाती। ओके स्टूडेंट, सो दिस वॉज ऑल अबाउट द डिस्कवरी ऑफ द सेल्स। नाउ लेट मी टेल यू वंस अगेन व्हाट आर द नेम्स ऑफ दिस ऑल साइंटिस्ट। फर्स्ट वन वॉज रॉबर्ट हुक हु डिस्कवर्ड द सेल फॉर द फर्स्ट टाइम। देन वी हैव लुएन हॉक हु इज नो हु discovered the bacteria and protozoa in pond water. Then comes the Robert Brown, he discovered the nucleus. Then comes the Purkinje discovered the protoplasm. Then we have the cell theory of Schilling and Swan. Then we have Rudolf Virchow, who gave the complete cell theory, and he said omnicellula, or cellula. So this is all about the discovery of cell. If you want to learn all these things, it is given in your NCERT. एक छोटा सा बॉक्स है आपके चैप्टर के बिल्कुल नीचे, टू नो मोर, येलो कलर का बॉक्स है, अगर आप चाहें तो उसे पढ़ सकते हैं या आप चाहें तो इस बोर्ड से भी इन सब चीज़ों को नोट कर सकते हैं। इट विल बी वेरी हेल्पफुल फॉर द क्विज कॉम्पिटिशन विच आर गोइंग टू हैपन इन योर क्लास रूम और ऑल दोस हु आर गोइंग टू गिव द एंट्रेंस एग्जाम इन योर फ्यूचर, दिस नॉलेज विल बी वेरी हेल्पफुल फॉर यू। ओके, so before we move to the next topic, I'll give you some questions. So in your book also you have the first question, who discovered cell? So isn't it a very simple question? I've shown you the photograph, I've told you the whole story, and I think you will remember it for your lifetime. Next comes, there may be so many questions, who discovered nucleus, or who discovered protoplasm, what was the contribution of Robert Brown, Purkinje, who gave the cell theory, or you may get one question, who is known as the father of pathology. You know what is pathology? Pathology is a science which deals with the study of pathogens. So I'm not going to give you the direct answer, but I can give you one hint. The answer for the question number 5 and question number 6 are the same. Okay?
Thank you so much, students, for joining me. We will be back as per the timetable. Thank you.